कोडिस्टार सिरप जो होता है इसका उपयोग किया जाता है किसी भी प्रकार की खांसी हो, जैसे कि सूखी खांसी हो, छाती में मलगम हो, नाक से पानी बह रहा हो या धसका हो, या उसमें बहुत ही उपयोगी है। कोडिस्टार डीएक्स सूखी खांसी के लिए एक बेहतरीन सिरप है। कोडिस्टार सिरप का उपयोग सूखी खांसी में बहुत अधिक किया जाता है, क्योंकि यह सूखी खांसी को एकदम तुरंत जड़ से खत्म कर देता है। इसका उपयोग करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि यह डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए। कफ सिरप जो है किसी की छाती में मलगम हो यह उसे भी निकाल देता है। यह बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी है, जैसे कि बच्चे को नमूनिया हो जाता है, यह उसमें बहुत ही कारगर साबित